गाइस, सो आज हम बना रहे हैं 14 जनरेशन के अंदर पीसी, जहाँ पे हम यूज कर रहे हैं बॉम्बर का मदरबोर्ड जो कि गेमिंग मदरबोर्ड है विद वाईफाई, और i5 का 14 जनरेशन प्रोसेसर। यहाँ पे हम यूज कर रहे हैं P3 प्लस NVMe क्रूशियल की तरफ से, और यहाँ पे हम यूज कर रहे हैं DDR5 की वेंजेंस, और SMPS के लिए यूज कर रहे हैं हम RX 5650 एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से। और यहाँ पे जो कैबिनेट यूज हो रहा है फिंगर का कैबिनेट है, रेडिएटर, जिसके अंदर आपको फैन देखने को मिल जाते हैं। तो करते हैं एक एक बारी से ओपन और करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। सो गाइस, यहाँ पे हम यूज कर रहे हैं B760M बॉम्बर मदरबोर्ड वाईफाई की तरफ से, और ये है लाइटनिंग जेन 4। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि सपोर्टिंग पीसी है 14, 13 एंड 12 जेन को ये सपोर्ट करता है। और यहाँ पे और बहुत सारी चीज़ें बोर्ड पे, बॉम्बर और लाइटनिंग जेन 4 जैसा कि आपको बताया हूँ मैंने। होरिजन कूलिंग DDR5 सपोर्टेड मदरबोर्ड है। वाईफाई 6E का यानी ब्लूटूथ 5.3 का भी सपोर्ट आपको यहाँ मिल जाता है। और इसे करते हैं ओपन। ओके, तो यहाँ पे देखने को मिलता है मदरबोर्ड के नीचे क्या क्या मिल जाता है हमें। बहुत सादी सिंपल सी पैकिंग है, ये अलग ही निकल चुका है। ओके, और यहाँ पे दिया हुआ है इसका वाईफाई, जो कि ओके दो अलग अलग वाई चाहिए, स्टैंड और वाईफाई दोनों साथ में है। और वाईफाई ये रहा इसका साटा केबल, और साटा केबल तो इसने एक ही दिया है। और यहाँ पे आईओ पैनल भी अलग से मिलता है। यहाँ पे आपको मिल जाते हैं 2 स्क्रू और 2 नट NVMe के लिए। और यहाँ पे नीचे आप अगर देखोगे तो यहाँ पे मिलता है मदरबोर्ड हमें। मदरबोर्ड भी बढ़िया है, बहुत ही कूल लुक दिख रहा है एकदम। यहाँ पे आप देखोगे तो श्राउड्स यानी हीटसिंक्स वगैरह एंड VRAM के ऊपर दिया है इसने। तो फ्रंट से अगर हम देख लेते हैं तो यहाँ पे 24 पिन का पावर कनेक्टर आता है, 2 USB के दो रैम स्लॉट है। और यहाँ पे फैन के अटैच करने के लिए, ARGB के लिए, CPU फैन के लिए। यहाँ पे इसने जो है ना अपना पंप के लिए कुछ दिया नहीं है, तो पंप का अलग से हमें लगाना पड़ता है, कुछ लगा नहीं सकते हम यहाँ पे। ओके, पंप वगैरह डायरेक्ट इसके अंदर ही हेडर में लगाना पड़ेगा। यहाँ पे फैन के अंदर, सिंगल फैन के अंदर यहाँ पे, और CPU फैन के अंदर जो फैंस आएंगे लिक्विड कूलर के, वो यहाँ पे। और बाकी आप बाकी चीज़ें कहीं पर भी लगा सकते हो। यहाँ पे आ जाता है सिस्टम फैन, इसके नीचे आती है NVMe हीटसिंक्स वगैरह सारी चीज़ें मिल जाती है। वार्निंग इन हैजार्ड दिस कंटेंट बटन। ओके, तो कुछ खास तो है नहीं इसमें। ओके, यहाँ पे एक NVMe, यहाँ पे दूसरी NVMe, यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड के लिए एक जगह दी है इसने। और फ्रंट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे है 4 SATA कनेक्टर, और क्या कुछ दिया है 3.0 के लिए कैबिनेट के लिए। और यहाँ पे एक चीज़ और मिसिंग है कि इसने जो है ना कैबिनेट के लिए C पोर्ट नहीं दिया है। ओके, यहाँ पे प्रोसेसर के लिए 8 पिन हेडर, और बैक साइड से अगर देखेंगे तो वाईफाई के लिए कनेक्टर यहाँ पे हमें मिल जाते हैं, ऑडियो इनपुट आउटपुट, और मिलते हैं USB 2 6 USB इसके अंदर मिलते हैं, जिसमें से 4 3.0 हैं, 2 जो है वो 2.0 है। PS2 कीबोर्ड माउस के लिए, और HDMI पोर्ट, डिस्प्ले पोर्ट, HDMI पोर्ट, और हमारा VGA पोर्ट। तो 3 आउटपुट देखने को मिल जाते हैं इसमें, और बढ़िया सा है। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर ही मिसिंग है, C पोर्ट। ओके, ये था हमारा मदरबोर्ड। ओके गाइस, सो हमारा सबसे मेन कंपोनेंट है वो 14400 14 जनरेशन i5 प्रोसेसर। करते हैं इसे ओपन। ओके, ये सील ओपन थी शायद। ओके, यहाँ पे मिल जाता है फैन, जो कि काफ़ी हेवी फैन आता है। 12 जनरेशन से ये फैंस आना चालू है, 12, 13, 14, अब अल्ट्रा के अंदर आ रहे हैं कि नहीं आ रहे पता नहीं। यहाँ पे आपको हीटसिंक मिल जाता है लगा हुआ, फिर भी आप थोड़ा सा हीटसिंक आपकी तरफ से प्रोसेसर पे ऐड कर दीजिए। उसके बाद जो है यहाँ पे मिलता है प्रोसेसर की पैकिंग भी अच्छी है यहाँ पे। ओके, प्रोसेसर आप देख सकते हो 14 जेन मिलता है। इसके नीचे हम देखेंगे, ये रहा हमारा प्रोसेसर i5 14 जेन 14400, और इसे लगाते हैं इसके ऊपर मदरबोर्ड पे हमारे।
मदरबोर्ड के लिए एक्चुअली जो है पहले जो मदरबोर्ड आते थे उसके जो पिन आती थी, यानी जो ये जो आपको दिख रहा है एरो, वो ये साइड आता था। अब ये जो है 12 जनरेशन से उन्होंने नीचे के साइड कर दिया है, तो यहाँ पे सीधा सीधा प्रोसेसर को यहाँ पे इस तरीके से लगा दीजिए। ये दोनों खांचे मैच हो गए प्रॉपर। ओके, गाइस, तो जो रैम यूज हो रही है वो DDR5 वेंजेंस की रैम बहुत अच्छी आती है, आप ज़्यादातर इसे यूज़ कीजिए। 5200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम है ये, 16 GB DDR5 वेंजेंस DDR5, और यहाँ पे इंटेल XMP रेडी वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं। अभी तो 5200 के ऊपर भी रैम आ चुकी है। कि यहाँ पे करते हैं इसे ओपन, बट पहले आपको सीरियल नंबर वगैरह सारी चीज़ें बता देता हूँ। ये रहा इसका सीरियल नंबर, यहाँ पे पूरी डिटेल इसकी मेंशन, और यहाँ पे करते हैं इसे ओपन। ओके, इसके साथ भी गाइड्स वगैरह आती है, और इसके अंदर कुछ बहुत सारी चीज़ें, कुछ भी खास नहीं है। बाकी जो है इसका मॉडल वगैरह है और बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई है, आप चाहो तो पढ़ लेना। ये है रैम, ये नॉन RGB रैम है, लेकिन देखने में देखिए कितनी खूबसूरत रैम है। और यहाँ पे इसके सारी डिटेल्स वगैरह मेंशंस हैं। DDR5 16 GB UKCA। ओके, बहुत अच्छी रैम आती है DDR5 की। ओके, यहाँ पे इसे लगा देते हैं अब। जब आप दोनों को प्रेस करते हो ऐसी कट की आवाज़ आती है। जब तक कट की आवाज़ ना आए जब तक इसका मतलब रैम लगी नहीं है। ओके, स्टोरेज के लिए जो हम यूज़ कर रहे हैं वो है P3 प्लस 500 GB 4000 Mbps की PCI 4.0 NVMe और M.2 SSD है। Gen 4 हमारे लिए है ये। PCI 4 मीन्स Gen 4 का हमारा मदरबोर्ड भी है और Gen 4 की हमारी NVMe भी है। तो करते हैं इसे ओपन, और P3 भी आती है इसमें और एक P3 प्लस भी आती है। तो ये P3 है। इसके साथ भी देखिए, इसके साथ भी एक बॉक्स मिलता है। बहुत कम ऐसी SSD रहती है जिसके साथ हमें यहाँ पर नोट देखने को मिलता है। मेरे क्रूशियल P3 और उसके साथ बैक साइड P3 प्लस M.2 500 GB। खोलने का तरीका बहुत ईजी है, कोई सील्स वगैरह नहीं आती है, बस नट है, ये संभाल के रखना पड़ता है, तभी वो फीचर काम में आता है। ओके, लगाते हैं इसे। ओके गाइस, जो कैबिनेट यूज़ कर रहे हैं वो है फिंगर का रेडिएटर फैशन PC केस,
ओके, तो करते इसे ओपन। तो ये रहा हमारा कैबिनेट। कैबिनेट के अंदर आप देख सकते हो 2.0 के 2 USB, 3.0 का 1 USB। यहाँ पे आपको रिस्टार्ट का बटन, पावर का बटन, ऑडियो और माइक के लिए भी फ्रंट में मिल जाता है। फ्रंट में आप देखते हो बहुत अच्छा लुक है। अंदर से हम देख लेते हैं इसे, तो साइड से भी आप देख लीजिए। यहाँ पर आप एक फ़ैन यहाँ पर लगा सकते हो, एक फ़ैन बैक साइड लगा सकते हो, और अंदर से ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे मिलती है एक गाइड, इसके अंदर ये सारी चीज़ें बताता है कि यहाँ पे एक ODD यानी DVD, नीचे HDD, और उसके नीचे SSD, उसके नीचे SSD, उसके नीचे HDD। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें लगती है। और यहाँ पे आपको बता दूँ, अंदर के तरफ मिलते हैं आपको 2 फ़ैन जो कि काफ़ी छोटे, और यहाँ पे है इसके पावर के लिए, दोनों के पावर के लिए यहाँ पे। और ये है हमारे अदर के कनेक्टर, यहाँ पे 3.0 का कनेक्टर मिल जाता है। यहाँ पे आप देखोगे तो ये है HD ऑडियो के लिए, जो फ्रंट ऑडियो के लिए यूज़ होगा। यहाँ पे USB, फ्रंट USB के लिए, पावर रिस्टार्ट बटन के लिए यूज़ होने वाले केबल्स। ओके, आप कैबिनेट देख लीजिए, एक अच्छा नया, काफ़ी आप मदरबोर्ड, बड़े से बड़ा मदरबोर्ड इसके अंदर लगा सकते हो आराम से। और ग्राफिक्स कार्ड भी 3 फैन का आराम से बैठ जाता है। यानी 3 फैन तो आराम से बैठना चाहिए इसमें। यहाँ पे SSD आप लगा सकते हो, यहाँ पे एक हार्ड डिस्क लग जाएंगी, और इसके ऊपर जो है ODD तो बोला है, लेकिन फ्रंट के अंदर कोई जगह नहीं है। यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पर एक SSD लगा सकते हैं। यहाँ पे इसने बहुत सारी चीज़ें, SSD यहाँ पर भी लगा सकते हैं, 2 SSD यहाँ पे, एक SSD यहाँ पे, 3 SSD, और यहाँ पे एक हार्ड डिस्क लगा सकते हो अगर SSD नहीं लगाना है तो। बैक साइड से हम इसे खोल के देख लेते हैं। तो यहाँ पे इसने फिंगर नट दिया है। बैक साइड से आप देख लीजिए, केबल मैनेजमेंट के लिए हुक दिए हुए यहाँ पे। अगर बैक साइड से हम केबल निकालते हैं तो यहाँ पे शायद कुछ खास नहीं है, बस इतना ही है। यहाँ पे बैक साइड से आप केबल्स वगैरह निकाल सकते हो। बैक साइड भी अच्छा है, और काफ़ी हेवी जो है, काफ़ी हेवी कैबिनेट है। फिंगर्स लिखा हुआ है यहाँ पे, बहुत स्टाइलिश लुक में दिखता है। रेडिएंट इसका नाम है, और बाकी इसका ये लुक है। ओके गाइस, तो पावर के लिए हम यूज कर रहे हैं वो है RX 550 का एंटी स्पोर्ट्स का 650 वॉट का RX 650, 80 प्लस ब्रॉन्जो सर्टिफाइड है ये, और RX सीरीज का पावर सप्लाई है ये। और इसका RX 550 का रिव्यू चैनल पर है, अगर आप चाहो तो वो देख सकते हो, जो कि 550 वॉट का है, वो भी ब्रॉन्जो सर्टिफाइड 80 प्लस पिंस है। ओके, यहाँ पे कर लेते हैं इसे ओपन। 3 ईयर वारंटी लिखी हुई, और यहाँ पे इसका कलर लिखा हुआ है, यानी इस तरीके से आएगा, ब्लैक कलर का फोटो में भी दिया हुआ है। और यहाँ पे कहीं इसमें कलर भी मेंशन किया है, कलर ब्लैक। अगर वाइट है, इसमें वाइट भी आता है, तो ये वाइट कलर यहाँ पे आएगा। मेरे पास वाइट भी अवेलेबल है। ओके, यहाँ पे जो है, यहाँ पे मॉड्यूलेक्स कनेक्टर दिया, नहीं पाटा कनेक्टर है, साटा कनेक्टर भी दिया है, 4 साटा कनेक्टर दिया है, 4 साटा पिन दी हुई है इसने। PCI 8 पिन, जो कि आपके ग्राफिक्स कार्ड के लिए यूज़ होती है। और यहाँ पे जो 1 पिन ही दी है, 8 पिन की, 16 पिन का नहीं दिया, बट 8 पिन का ही दिया हुआ है। CPU 8 पिन, जो कि हमारे मदरबोर्ड में रिक्वायर्ड है। कनेक्टर जो दिए हुए 20+4 यानी 24 पिन का यहाँ पे पावर कनेक्टर है। यहाँ पे एक और सील है इसके अंदर, जिसके ऊपर एंटी स्पोर्ट्स लिखा हुआ है, एंटी करके लिखा हुआ है। कि यहाँ पे देखोगे तो एक गाइड मिलती है, जो कि हर कोई दे रहा है, और यहाँ पे सारी चीज़ें मेंशन है कि कौन सी चीज़ किसको लगेंगी। ये जो है ई वगैरह साटा के लिए, बाकी सारी चीज़ें मैनेजमेंट के लिए, और ये कहाँ लगेगा, ये सारी चीज़ें हैं इसमें। पैकिंग भी बहुत खूबसूरत है, कोई स्क्रैचेस वगैरह ना आए, बढ़िया चीज़ दी हुई है। नीचे में आप देखेंगे तो वैसा ही, कोई स्क्रैचेस वगैरह ना आए इसलिए। उसके नीचे अगर आप देखो तो एक चिट्ठी लिखी हुई है, जिसके अंदर सिग्नेचर करी हुई है, डायरेक्टर साइन एंड मार्केटिंग। उसका नाम नहीं दिया बंदे का। स्कैन टू क्लेम वगैरह, वारंटी वगैरह स्कैन करके यहाँ से क्लेम कर सकते हैं वारंटी। और यहाँ पे इसने एक अच्छी चीज़ और दी है कि इसने जो है ना टाइस दी है, ताकि केबल मैनेजमेंट यूज़ कर सके। ये बहुत अच्छी चीज़ है। इसके बाद यहाँ पे आप देखोगे तो 4 इसके स्क्रूज़ है, जो कि कैबिनेट के लिए यूज़ होने वाले हैं, साथ ही दिए हुए। यहाँ पे पावर केबल, अच्छी क्वालिटी की पावर केबल है।
अच्छी क्वालिटी है ना, शॉर्ट्स होने वगैरह का डर नहीं है जबकि इतना बड़ा यूज़ हो रहा है। और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, 16 एम्पायर 250 वॉट। ये वॉट अलग रहता है, ये वेट अलग रहता है। ओके, यहाँ पे 3 पिन नॉर्मल इंडियन दिया हुआ है इसमें। इसके बाद यहाँ देखते हैं हमारा एस को यहाँ पन्नी लगी हुई है। हर तरीके से इसने स्क्रैचेस वगैरह के से बचाया ऐसे ताकि खूबसूरत दिखे। यहाँ पे आप देख सकते हो इसका सीरियल नंबर भी मेंशन्स है। और यहाँ पे आप देखोगे तो काफ़ी बड़ा फ़ैन इसने साइलेंट फ़ैन दिया हुआ है। क्वालिटी सर्विसेज पास्ट है, इसके लिए एक स्टिकर लगा हुआ है। यहाँ पे ब्रॉन्जो बहुत ही अच्छा और कूल दिख रहा है, कलर बहुत अच्छा मैच हो रहा है ब्लैक और कत्थे कलर के साथ। यहाँ पे हम इसकी केबल्स मैनेजमेंट देख लेते हैं, केबल्स किस तरीके से आने वाली है। यहाँ पे आप केबल देखोगे तो यहाँ पे 2 साटा के साथ एक पाटा कनेक्टर, और यहाँ पर भी 2 साटा के साथ एक पाटा कनेक्टर, 2 पाटा 4 साटा हो चुकी है। इसके नीचे यानी 4 साटा ही आती है और 2 पाटा कनेक्टर आते हैं 24 पिंस। और यहाँ पे आती है हमारे लिए ओके 8+8, और ये रहा पीसीआई के लिए इसने सिर्फ 8 पिन दिए और 8+8 इसने मदरबोर्ड के लिए दिए, ताकि अगर मदरबोर्ड पे 2 कनेक्टर भी है, अगर आपके यानी 8+4 भी है तो भी आराम से काम हो जाए। ओके, ये 650 वॉट का ये रहा इसका फुल मालूमात रिव्यू। जितना केबल मैनेजमेंट होना था वो कर दिया है। और यहाँ पे आप देख लीजिए RX 550 बढ़िया सा लिखा हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे बाकी सारी चीज़ें मैंने अटैच कर चुका हूँ। थोड़ी केबल नीचे आई है लेकिन क्योंकि गेमिंग कैबिनेट नहीं है, नॉर्मल कैबिनेट है, तो हमने केबल
जो है प्रॉपर तरीके से। यहाँ पे फ़ैन पे कोई केबल आने वाली नहीं है, फ़ैन प्रॉपर चल रहा है, रैम वगैरह प्रॉपर अच्छी है। मैंने इसके अंदर विंडोज़ 10 डाल दिया हूँ और यहाँ करते हैं इसे स्टार्ट। बिस्मिल्लाह। तो आप देखिए इसका बढ़िया सा लुक है। टू फैन के साथ आता है, तो RGB फैन है। यहाँ से कलर्स कुछ चेंज कर नहीं सकते, कुछ भी नहीं कर सकते इसके अंदर। जैसा लाइट दिख रहा है बस वैसे एक बस डिज़ाइनिंग के लिए दिया हुआ है इसने। बाकी गुड लुकिंग है, अच्छा है। कैबिनेट की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, उसकी वायरिंग क्वालिटी और बाकी सारी चीज़ें क्वालिटी बहुत अच्छी दी है इसने। SMPS भी हमने बहुत तगड़ा लगाया है, ताकि इन फ्यूचर अगर कभी ग्राफिक्स कार्ड इसमें लगाना पड़े तो आराम से लग जाए। यहाँ पे एक फ़ैन लगा के इसको निकाला भी जा सकता है। और वैसे कॉन्फ़िगरेशन बता देता हूँ। PC ऑन हो चुका है हमारा। यहाँ पे जाएंगे प्रॉपर्टी के अंदर। प्रॉपर्टी में आप देख सकते हो 14400 2.50 GHz 16 GB रैम है। यहाँ पे टास्क मैनेजर में आपको इससे कोड्स वगैरह सारी चीज़ें बता देता हूँ। यहाँ पे परफॉर्मेंस में हम जाएंगे टास्क मैनेजर ऑन होने के बाद। तो आप यहाँ देख सकते हो 10 कोर 16 लॉजिकल प्रोसेसर, L1 L2 L3 कैश 20 Mbps और धीरे धीरे इसकी स्पीड बढ़ रही है। मेमोरी आप देख सकते हो 16 GB मेमोरी इंस्टॉल्ड है। और नीचे अगर आएंगे तो यहाँ पे सारी डिटेल मेंशन है। 4800 की स्पीड, बाकी से ओवर क्लॉक करे तो 5200 मेगाहर्ट्ज़ तक के जाती है। ओके, बाकी डिस्क अगर आप देखो तो CTP P3 प्लस, वीडियोस के अंदर मैंने P3 बोल दिया हूँ, P3 प्लस की SSD है ये। 47 Mbps आती है और P3 जो आती है वो है 35 Mbps और WD ग्रीन जो आती है वो 2700 मेगाहर्ट्ज़ के करीब करीब आती है। आप पूरा इसका स्टेटस है ये। CPU, मेमोरी और डिस्क आपको बता दिया हूँ। सेकंड डिस्क जो है मेरी एक्सटर्नल SSD है। ओके।